हेलो नमस्कार भाई, अब बैन दोस्तों ऐसा सब उम्मीद है कि सब लोग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होइए। तो आज की इस वीडियो में हम एडिट करने वाला है एक बार फिर से हमारा प्यारा प्यारा तो आज हम फिर से डिजिटल एडिटिंग कर रहे हैं। और आज चिंता में और मेरे को बताइए आप लोग डिजिटल बैंक थोड़ा सा बोर हो सकते हो, लेकिन पहले बहुत ही ज़्यादा मस्त वाली वीडियो आने वाली है। लेकिन यार उसके बाद आपको थोड़े दिन और डिजिटल बैंक देखनी पड़ेगी। जैसे मैं न्यू ब्रिंक कोर्स लेकर आओ वैसे ही आप लोग को न्यू वीडियोस लेकर उनमें चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन थोड़ा टाइम आ रहा है, चेक करो आप, मेरा भी समझो थोड़ा। वैसे आज की एडिटिंग ड्राइंग में हमारे पास है वो बेकलेक और टाइलर। और यार इसमें वैसे एरर्स ढूंढने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा है। आप लोग मैं रिकमेंड करूँगा आप ये ऐप ट्राई करो। सिंपली आप प्ले स्टोर पर डाउनलोड कर सकते हो हैप्पी एरर, वहाँ से आपको ये वाला ऐप मिलता है। आप भी ये वाली ड्राइंग एरर करो, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा यार। और ये तीनों यार बहुत ज़्यादा मस्ती करके दिखाई दे रहे हैं। मेरा अपने बचपन याद आ गया, बचपन में मैं भी बहुत ज़्यादा मस्ती किया करता था। ये भी थोड़ा सा कम हो चुका है, तो ये भी आप पर भी ध्यान देना। आप लोग वीडियोस बनानी है, दूसरे चैनल की भी वीडियोस बनानी है, तो उस चक्कर में थोड़ा सा भी ये सब कम हो चुका है मेरा। लेकिन यार मेरी लाइफ का रोल है, सो आम करो मचे में करो, दे खुश कर करो, तो बस वही है मेरा। और यार आज आप लोग बैकग्राउंड में थोड़ी बहुत हवा से आवाज़ आ रही हो तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। ये आज इतना साइलेंट नहीं है। वैसे मैं वीडियो बहुत ज़्यादा साइलेंट से बना कर मतलब सर्वर सब ऑफ कर देता हूँ, तब बना कर आज उतना ज़्यादा वो नहीं हो पाया। लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा एडजस्ट करो अब भी। और हाँ यार एक चीज़ आप लोग और कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें, बताओ कैसे मैं ये डिजिटल पेंटिंग को, वैसे मैं डिजिटल ड्राइंग करूँ तो आप लोग देखना पसंद करो, मतलब उसमें ड्राइंग और कलर दोनों हो यार। तो वैसे आप लोग को अच्छा लगा देखना तो मैं वैसे भी वीडियोस बनाने की कोशिश करूँ। आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बता देना। और मैं लाइव भी बहुत चलता हुआ हो सकता मैं आज ही दोपहर में अभी लाइव आ हूँ, तो देखते हैं फिर क्या होता है। लेकिन मैं एकदम श्योरिटी नहीं ले रहा कि मैं लाइव आऊँगा ही आऊँगा। चांस है कि मैं आ जाऊँ, लेकिन चांस है कि मैं ना भी आऊँ, तो कोई बात नहीं। मैं अपनी पूरी कोशिश करूँ लाइव आने की, लेकिन अगर नहीं हो पाए तो यार दिल में मत लेना। मतलब अभी मेरे को भी पता नहीं होता अभी क्या हो जाए, तो सो ऐसा टाइम हो क्या वही हो जाता बस। लेकिन शायद मैं आप लोग थोड़ा बहुत आज सब देख लूँगा न्यू। वैसे यार आज की ये वीडियो आप लोग ऐसे लाइक कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताओ। आज की बस इतना ही, मिलकर चलिए नेक्स्ट वीडियो में करते हैं। बाय बाय। Fueled by them to see the